अगर आप भी अपनी गाड़ी के लिए एक कूलिंग फैन ढूंढ रहे हैं तो ये कूलिंग फैन आपके लिए। ये कूलिंग फैन यूएसबी और सिगरेट लाइटर बटन दोनों में आता है। इसको आप मैजिक टेप की मदद से कार डैशबोर्ड पर लगा सकते हैं। ये एडजस्टेबल है तो इसको आप किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, इसको अभी ऑर्डर करने के लिए नीचे लिंक पर क्लिक करें।